अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल इनकम आइडल्स देख रहे हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर किया करें। दोस्तों, इस वीडियो में आपके साथ हैमस्टर कॉम्बैट का डेली साइफर मोर्स कोड शेयर करने जा रहा हूं, जिसके ज़रिए आप 1M कॉइन्स फ्री में हासिल कर सकते हैं। अगर आपने अभी हैमस्टर कॉम्बैट ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर आप क्लिक करके हैमस्टर कॉम्बैट को ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपने अर्न पर टैब के ऊपर जाके अपना डेली रिवार्ड कलेक्ट करना है, जिससे आपको फ्री में कॉइन्स मिलेंगे। अब हम आते हैं अपने डेली साइफर मोर्स कोड को अप्लाई करते हैं। हैमस्टर की स्क्रीन के ऊपर आपने डेली साइफर के ऊपर क्लिक करना है, लोगो रेड हो जाएगा। देन आपने एम के लिए 2 दफ़ा लॉन्ग टैप करना है, आई के लिए आपने 2 दफ़ा स्मॉल टैप करना है, एन के लिए 1 दफ़ा लॉन्ग टैप फिर स्मॉल टैप, ई के लिए आपने 1 दफ़ा स्मॉल टैप करना है, आर के लिए 1 दफ़ा स्मॉल टैप और लॉन्ग टैप एंड स्मॉल टैप। इस तरह आपका जो डेली साइफर मोर्स कोड है एक्टिवेट हो जाएगा माइनर।